जो सांझ ख्वाब देखते थे। हेलो। यार सुनो, हाँ बोलो। यार मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ। आई लव यू। नहीं यार, आप मेरे दोस्त की गर्लफ्रेंड हो, मैं उसे धोखा नहीं दे सकता। है ना, जो मिलके रात जागते थे नैना, शहर में पल के मीचते और आसिफ भाई क्या हाल है? जुदा हुए कदम प्यार करता है ना मेरी गर्लफ्रेंड से। जिन्होंने ली, और हाँ, देख ली मैंने आज तेरी दोस्ती। हाँ भाई, मैंने भी देख ली तेरी दोस्ती। अब बांटते हैं ये गम भीगे नैन।